हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे L4 L5 एडजस्टमेंट की। सबसे पहले हम देखते हैं L4 L5 L5 S1। अब हम इसको एडजस्ट करेंगे। कायरोप्रैक्टिक करने से पहले हमें चेक करना है कि पेशेंट को ओस्टियोपोरोसिस ओस्टियोपिनिया ना हो और विटामिन D3 कम ना हो। इन कंडीशन में हम कायरोप्रैक्टिक नहीं करेंगे। पेशेंट को इस पोजीशन में लेटाना है और विदाउट प्रेशर नहीं लगाना है। ध्यान रहे, सिर्फ हमें एडजस्टमेंट करना है, तो हमें फील करना है। L4 L5 को फील करना है। ये हमारी L4 L5 है, तो इसको यहां से फील करना है, यहां ऐसे हाथ रखना है और एडजस्ट हो गई।